हेलो गाइस नमस्कार मु रमित आपण मानक समस्त को स्वागत करुच्ची मो यूट्यूब चैनल को। गाइस रेलवे डिपार्टमेंट थ्रू बहुत बड़ नियुक्ति आसी जोटा कि आरपीएफ। सो फ्रेंड्स आपण माने जदि एही पोस्ट को आवेदन करबा चाहूछंती ताहले आपण एही वीडियो को फुल देखंतु। मु आपण मानक डिटेल्स रे कहबी कौ पोस्ट पाई नियुक्ति आसी आ केमिति आवेदन करेंगे, एप्लिकेशन फी कौन रहिबो, कौन कौन एग्जाम हम मु आपण मानक डिटेल्स रे एही वीडियो रे जणेबी। सो फ्रेंड्स चलंतु किछि देरी न करी वीडियोटी को आरंभ करिबा। सो गाइस देखंतु एठी कौन लिखा हिची इंडियन रेलवे आरपीएफ एसआई एंड कॉन्स्टेबल रिक्वायरमेंट 2024। सो फ्रेंड्स आरपीएफ रो फुल फॉर्म कौन? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। आरपीएफ रो फुल फॉर्म होची रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। टाइप ऑफ जॉब आपण मानकर टाइप ऑफ जॉब कौन रहिबो? परमानेंट। आपण माने परमानेंट भाव रे ए जॉब टिको करि पारिबे। कैटेगरी कौन रहिছে देखंतु सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब। यह गोटे सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब। नेम ऑफ द पोस्ट कौन कौन पाई पोस्ट आसी मु आगु कहि देइथिली कौन कॉन्स्टेबल एंड सब इंस्पेक्टर। कॉन्स्टेबल एंड सब इंस्पेक्टर पाई पोस्टिंग आसी। एप्लिकेशन मोड कौन रहिबो आपण माने देखंतु ऑनलाइन। आपण माने ऑनलाइन रे ही एही पोस्ट पाई आवेदन करि पारिबे। आ कौन कौन अच्छे देखंतु केउ माने एही पोस्ट को आवेदन करि पारिबे। हु कैन अप्लाई? ऑल इंडिया कैंडिडेट्स। भारतर समस्त नागरिक एही पोस्ट पाई आवेदन करि पारिबे। प्लेस ऑफ पोस्टिंग कौन रहिছে देखंतु इंडिया। आपण माने इंडिया भितर जो भी स्टेट रे पोस्टिंग हो पारिबे। लास्ट डेट कौन रहिছে देखंतु 14 मे 2024। सो फ्रेंड्स अप्लाई डेट आरंभ हो गलानी। लास्ट डेट होची केते 14 मे 2024। जेंडर कौन रहिबो? बोथ मेल एंड फीमेल। बहुत बड़ खुशी कथा फ्रेंड्स। आपण माने पुओ होई थांतु झियो होई थांतु दुई जन जाक पाई ए पोस्ट आसी। दुई जन जाक ए पोस्ट आवेदन करि पारिबे। आ कौन रहिছে देखंतु वैकेंसी डिटेल्स। वैकेंसी कौन कौन रहिছে देखंतु आरपीएफ कॉन्स्टेबल। कॉन्स्टेबल मानक पाई केतेटा अछि देखंतु 452 टी पोस्ट अछि। सब इंस्पेक्टर पाई केतेटा अछि 4208। देखंतु बहुत बड़ नियुक्ति एटा। आ टोटल पोस्ट मिसे केते अछि 4660 पोस्ट टोटल पोस्ट मिसे कि। आ कौन कौन अछि फ्रेंड्स देखंतु एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपण मानकर कौन रहिबो देखिबा। देखंतु एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कैंडिडेट्स मस्ट हैव fulfill the following eligibility criteria applying the post of RPF requirement 2024। for सब इंस्पेक्टर मानक पाई कौन रहिछि देखंतु क्वालिफिकेशन कैंडिडेट should have completed bachelor degree from recognized university। so friends ये टिके दुखर कथा जदि आपण माने सब इंस्पेक्टर पाई अप्लाई करबा पाई चाहउछंती ताले आपण माने कौन सी भी यूनिवर्सिटी रू बैचलर डिग्री करिथिबा दरकार। आ कौन रहिछि देखंतु कॉन्स्टेबल मानक पाई बहुत बड़ खुशी रो कथा। कॉन्स्टेबल मानक पाई ओनली 10th क्लास माने 10th क्लास पास करिथिबा दरकार। जो माने कॉन्स्टेबल पाई अप्लाई करबा पाई चाहउछंती से माने ओनली 10th पास करथिबा दरकार। एज लिमिट कौन रहिबो आपण मानकर देखंतु फॉर कॉन्स्टेबल। कॉन्स्टेबल मानक पाई एज रहिबो 18 वर्ष रु आरंभ करिकि 28 वर्ष पर्यंत। आ कौन अछि देखंतु इंस्पेक्टर पाई सब इंस्पेक्टर पाई कौन रहिबो 20 वर्ष रु आरंभ करिकि 28 वर्ष पर्यंत आपण माने अप्लाई करि पारिबे। आ कौन अछि देखिबा फ्रेंड्स मिनिमम एज होछि 18 वर्ष मैक्सिमम एज 28 वर्ष देखले हेबे। आपण मानकर एज रिलैक्सेशन कौन रहिछि कहा पाई केते रहिछि देखंतु ओबीसी स्टूडेंट्स मानक पाई 3 वर्ष रहिबो। एससी एसटी पीडब्ल्यूडी जो माने फिजिकल हैंडिकैप से मानक पाई रहिबो केते
5 वर्ष एज रिलैक्सेशन रहिबो। जो माने एक्स सर्विस मैन सेमानक पई केते रहिबो देखंतु सेमानक पई भी 5 वर्ष रहिबो। आ फॉर पीडब्ल्यूडी एससी एसटी ए मानक पई रहिबो 15 वर्ष एज रिलैक्सेशन। सो फ्रेंड्स आ कोन अछि सैलरी आपण मानकर कोन केमिति रहिछि देखंतु। सैलरी as per RPF requirement good salary is paid। एते बोलो पोस्ट आसीछि से माने भलो सैलरी ही देबे। सैलरी रो मेंशन कराय नै किंतु भलो सैलरी देबे से माने। सिलेक्शन प्रोसेस कोन रहबो देखंतु। सिलेक्शन प्रोसेस द सिलेक्शन प्रोसेस will be consist in the different stages to confirm the requirement eligible and qualified candidates। the selection stages include देखंतु एटे अछि कोन कोन आपण मानकर सिलेक्शन प्रोसेस रहइबो। सिलेक्शन प्रोसेस आपण मानकर रहइबो सीबीटी हबो। तापर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हबो। फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट हबो। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हबो। मेडिकल एग्जामिनेशन मध्य हबो। एई सबु क्वालिफाई हला पोरे आपण माने एई पोस्ट रे पोस्टिंग हेबे। कौन अच्छी फ्रेंड्स देखंतु सीबीटी रे कौन कौन अच्छी केमिति एग्जाम हो देखंतु। कैंडिडेट्स नीड्स टू अपीयर फॉर ए सीबीटी टेस्ट दैट एक्सेस देयर नॉलेज इन फॉलोइंग सब्जेक्ट्स। कौन कौन सब्जेक्ट रही देखंतु। जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चंस एंड 50 मार्क्स। जनरल अवेयरनेस पाई 50 क्वेश्चन 50 मार्क। अरिथमेटिक में 35 क्वेश्चन एंड 35 मार्क। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में 35 क्वेश्चन 35 मार्क। टोटाल रहिबो आपण मानकर 120 मार्क 90 मिनिट। आपण माने 120 मार्क को 90 मिनिट रे कंप्लीट करिबारो अछि। फिजिकल एफिशिएंसी रे कोन कोन अछि देखिया फ्रेंड्स। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। कैंडिडेट्स आफ्टर qualifying CBT will be go through PET which include physical tests like running, long jump, high jump, PMT। ensure that candidates face the following physical standards। so friends जदि आपण माने सीबीटी को क्वालिफाई कले तापर आपण माने कोन देबे रनिंग हबो आपण पई लॉन्ग जंप एवं हाई जंप एमपीटी एमती सबू केते गुडी आपण मानकर फिजिकल एग्जामिनेशन हबो। तापर कोन रहइबो देखंतु ए सबू को कंप्लीट कला पोरे आपण मानकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हबो। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हला पोरे भी आपण मानकर मेडिकल एग्जामिनेशन हबो। तापर फाइनल मेरिट लिस्ट आसे जिवो। सो गाइस आ कोन अछि देखंतु। आरपीएफ पीईटी फॉर कॉन्स्टेबल मान को पई पीईटी कोन रहिबो। फॉर मेल पुओ मान को पई 1600 मीटर्स इन 5 मिनिट्स 45 सेकंड। आपण मान पई 1600 मीटर दौड़ हबो केते 5 मिनिट 45 सेकंड रे आपण माने पूरा कर परथवार अछि। लॉन्ग जंप रहिबो आपण मानकर 14 फीट। हाई जंप आपण मानकर रहिबो 4 फीट। आ कोन अछि फॉर फीमेल झियो मान को पई कोन रहिबो 800 मीटर्स इन 3 मिनिट्स 40 सेकंड। आपण माने 800 मीटर दौड़िबे 3 मिनिट 40 सेकंड रे। लॉन्ग जंप केते रहिछि 9 फीट। हाई जंप रहिबो 3 फीट। आ कोन अछि एसआई पई कोन रहिबो देखंतु। फॉर मेल 1600 मीटर्स इन 60 मिनिट्स 30 सेकंड। आपण माने 1600 मीटर दौड़िबे 6 मिनिट 30 सेकंड्स रे। लॉन्ग जंप हबो आपण मानकर 12 फीट। हाई जंप आपण मानकर 3 फीट 9 इंच। झियो मान को पई कोन रहबो 800 मीटर इन 4 मिनिट्स।
माने 800 मीटर आपण माने 4 मिनिट रे दौड़वा पड़ो। लॉन्ग जंप आपण मानकर कौन रहिबो 9 फीट, हाई जंप रहिबो 3 फीट। आ कौन अच्छे देखंतु फ्रेंड्स, ये टे देखी नेबे आपण माने जस्ट कौन कौन देछि। बहुत लेट हो गलानी, वीडियो को पॉज करके देखि नंतु। कौन कौन एप्लिकेशन फी केते अच्छे देखंतु। एप्लिकेशन फी फॉर जनरल कैंडिडेट्स मान एप्लिकेशन फी केते रहइबो 500 टका रहइबो। ईबीसी कैंडिडेट्स मान केते रहइबो 250। ओबीसी कैंडिडेट्स मान 500। एक्स सर्विस मान 250। एससी एसटी कैंडिडेट्स मान 250 आपनकर फीस रही। आपण माने ऑनलाइन ए सब किछि ऑनलाइन रे ही अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन प्रोसेस रे ही पैसा को आपण माने डिपॉजिट करेंगे। देखंतु आ कौन कौन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट कौन कौन नहीं कि 10th सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट नहीं कि अप्लाई कला बेले। +2 सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट, कास्ट सर्टिफिकेट निश्चय नेबे। आधार कार्ड समस्त पाखे थी। रेसिडेंट सर्टिफिकेट समस्त पाखे थी। आपंकर सिग्नेचर भी दरकार। तापर सेल्फ अटाच्ड पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, तो आपंकर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ मध्य दरकार। सो फ्रेंड्स देखंतु कौन अच्छी अप्लाई डेट केबे रहइबो। आरपीएफ रिक्वायरमेंट 2024 इंपोर्टेंट डेट्स। सो फ्रेंड्स मु भोर देखि नथली एरा को अप्लाई डेट आसीनी, किंतु एठी लिखा है केते अप्लाई स्टार्ट डेट एप्रिल मास होबो 15 तारिख रु आरंभ होबो। आपण मानकर डॉक्यूमेंट्स गुडा को रेडी करके रखि थांतु। अप्लाई लास्ट डेट रहइबो 14 मई आगरु ही कहि देइथि। एडमिट कार्ड मधो आगो को ही आसीबो। आ कोन रहिछि फ्रेंड्स आ सब एगुड़ा को पढ़ी नेबे। वीडियो पॉज करके लॉन्ग हो गलानी आ किछि नाही। फ्रेंड्स पीडीएफ जदि आपण माने देखबा को चाहुछंती एइठरो, तो मु डिस्क्रिप्शन रे दे देबी पीडीएफ लिंकटा। आपण माने सेठू विजिट करि पारिबे सीधा वेबसाइट को जाइके। सो गाइस आजिरो ए वीडियोटा मु आपण मान को खास एथि बनईली जो माने कॉन्स्टेबल बाहर थिला सेठी से माने क्वालिफाई ही नांती। तो आपण माने दुख करंतु नाही, एटा गोटे बहुत बढ़िया पोस्ट आसी। आपण माने एठी आवेदन करंतु एवं मु आशा करूची आपण माने आवेदन कला परे निश्चय एठी क्वालिफाई हेबे एवं जॉब मध्य करिवे। सो गाइस आज पई एतिकी ही, पुणी थरे भेट होबा नेक्स्ट वीडियो रे। सेति पर्यंत नमस्कार।